अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। ये देखिए मेरे प्यारे प्यारे से तोते। देखें कितने प्यारे से हैं, कितने ब्यूटीफुल है ये लव बर्ड। ये देखिए मैं आपको अंदर से भी दिखाती हूँ। ये देखिए कितने प्यारे से। ये देखिए ये झूला है इनका। ये दूसरे इस वाले तोते को तो चूहे ने मेरे जो है ना मारा था। ये तीसरा। ये देखिए कितने प्यारे से, कितने ब्यूटीफुल है, कलरफुल। अब जो है ना मैं तोतों का खाना भी चेंज करूँगी, इनका पानी भी चेंज करूँगी। तो ये जो है हमने पानी भी चेंज कर दिया है इसका। अब इसका अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कमेंट शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अल्लाह हाफिज़।